सब्सक्राइब कीजिए गृह सोनाली यूट्यूब चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर सभी लेटेस्ट यूजफुल अपडेट सबसे पहले जानने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल गृह सोनाली। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर मुलेठी के कुछ हेल्थ बेनिफिट के बारे में। मुलेठी का इस्तेमाल कई बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता है। स्वाद में मीठी मुलेठी कैल्शियम, ग्लिसराइज्ड एसिड, एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक, प्रोटीन और वसा के गुणों से भरपूर होती है। और मुलेठी का इस्तेमाल नाक, गले और डाइजेशन से संबंधित बीमारियों को ठीक करने की आयुर्वेदिक दवा को बनाने में किया जाता है। इसके अलावा सर्दी में होने वाली समस्याएं जैसे सर्दी, खांसी, जुखाम, कफ, गला और यूरिन इन्फेक्शन की प्रॉब्लम को भी यह जड़ से खत्म करता है। इसका सेवन कैंसर जैसी कई गंभीर बीमारियों को दूर करने में भी हेल्प करता है। तो चलिए आइए जानते हैं आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर मुलेठी का सेवन किन बीमारियों को दूर कर सकता है। सबसे पहले तो ये सर्दी, खांसी और कफ से राहत दिलाता है। इसके लिए आप लीजिए 10 ग्राम मुलेठी पाउडर, 10 ग्राम काले मिर्च पाउडर, 5 ग्राम लौंग का पाउडर, 5 ग्राम छोटी हरड़ का पाउडर और 20 ग्राम मिश्री। इसको भी बारीक पीस लीजिए। साथ ही इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे चाट लें। इसका सेवन कफ, सर्दी, खांसी, जुकाम इन सभी समस्याओं को दूर करेगा। दूसरा इसका फायदा यह है कि यह गले के रोगों में भी बहुत ही फायदेमंद होता है। गले की सूजन, गले में इन्फेक्शन, खराश, मुंह के छाले या गला बैठने पर मुलेठी का एक टुकड़ा लेकर इसे धीरे धीरे चूसते रहें। इससे आपकी इन सभी समस्याओं को बहुत जल्दी आप दूर कर सकेंगे। इसके अलावा यह पेट के रोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। पेट और आंतों में ऐंठन होने पर मुलेठी का पाउडर शहद के साथ दिन में 2 से 3 बार लीजिए। इससे पेट दर्द, पेट की सूजन, ऐंठन और आंतों में कीड़े के रोग की समस्या भी दूर होगी। यह अल्सर को भी दूर करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। यदि आपके पेट में अल्सर हो गए हैं तो 4 ग्राम मुलेठी पाउडर को 1 कप दूध में मिलाकर पीजिए। इसके अलावा आप दिन में 2 से 3 बार शहद के साथ मुलेठी पाउडर का सेवन करके भी अल्सर की बीमारी को दूर कर सकते हैं। और जिन लोगों को हार्ट से संबंधित बीमारी है उनके लिए 4 ग्राम मुलेठी पाउडर को देसी घी और शहद में मिलाकर रोजाना खाने से दिल के रोग और हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। बस सिर्फ एक बात का ध्यान रहे, शहद और देसी घी की मात्रा बराबर ना हो। इसमें देसी घी की मात्रा कम हो और शहद की मात्रा उससे डबल हो। यूरिन इन्फेक्शन होने पर भी या बार बार पेशाब में जलन या बार बार यूरिन आने की समस्या को दूर करने के लिए मुलेठी बहुत ही अच्छी रेमेडी है। इसके लिए 2 से 4 ग्राम मुलेठी पाउडर को 1 गिलास हल्के गुनगुने दूध के साथ पीजिए। आपको बहुत जल्दी राहत मिलेगी। कैंसर की समस्या होने पर रोजाना मुलेठी चूसने या इसके मुलेठी के पाउडर को दूध के साथ लेने से कैंसर का खतरा भी कम हो जाता है। इसके अलावा इसका सेवन करने से आपका डाइजेशन ठीक रहता है। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है यह इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी, और पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक और गृह सोनाली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट करके भी आप बताइएगा कि यह जानकारी आपको कैसे लगी, और इस इन्फॉर्मेशन को आप अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। धन्यवाद।